एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्ष एक बड़ खबर सामना आसी अथवा पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। बर्तमान जहाँ सूचना मिली ओडिशा रे आहरी 3 दिन जाए प्रबल अतिप्रबल वर्षा रही आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्ष 6टी जिला येलो वार्निंग जारी कर तेबे केउं सब जिले में येलो वार्निंग जारी होईछि एवं केउं जिले में अधिक मात्रा वर्षा रही वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखंतु जाफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना आम चैनल आपण पाइपर। ताले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली ओडिशा रे लघुचाप प्रभाव में कम वर्षा होते मौसुमी सक्रिय रही फल राज्य में विभिन्न स्थान में वर्षा होबार देखा मिली। आहरी 2 ରୁ 3 दिन जाए राज्य विभिन्न जिले में प्रबल अतिप्रबल वर्षार संभावना रही जमापड़ी। आसंता 24 घंटा मध्य प्रबल वर्षा राज्य में 6टी जिला येलो वार्निंग जारी कर भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाएगी। पाणीपाग केन्द्र आकलन अनुसार गुरुवार उपकूल ओडिशार अधिकांश जिले में वर्षार संभावना रही। तेबे येलो वार्निंग जारी होता जिलागुड़िक है कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, जाजपुर, भद्रक एवं बालेश्वर रही। जून 8 तारिख में मौसुमी वायु ओडिशा रे पहुंची प्रभाव में वर्तमान सुधा राज्य में 64 मिलीमीटर वर्षा जहाँ रेकर्ड कर स्वाभाविक वर्षा ठारू 24% कम होइछि जमापड़ी। मालकानगिरी में स्वाभाविक वर्षा ठारू अधिक वर्षा होता बेले राज्य में 15 ରୁ अधिक जिले में नियंटिया वर्षा होइछि। जुलाई मासरे ओडिशा रे स्वाभाविक वर्षा हेबारे भारतीय पाणीपाग केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान कर तेबे जुलाई मासरे ओडिशा रे स्वाभाविक वर्षा होतिले मध्य भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षरु पूर्वानुमान कर तेबे किछि स्थान रे स्वाभाविक वर्षा ठारू अधिक वर्षा होइछि बोली जଣା पड़िछि एवं आउ किछि जिल्ला रे स्वाभाविक वर्षा ठारू नियंटिया वर्षा हेबार संभावना मध्य रहिछि। तेबे एहा तिला आजिर मुख्य पाणीपाग खबर। आपण माने केउ जिल्ला रो हम वीडियो को देखुचंती आपनक अंचल रे वर्षार परिमाण केउ भली रहिछि वीडियो रो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणांतु। तो यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियो आपको भल लगी है वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियो को अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप नुआ प्रथम थर आम चैनल आप वीडियो देखुंते चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु जहाँफल पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना आम चैनल आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन, ओडिशा।